बड़े प्यारे बच्चे। अभी मम्मी आ रही है। आ गई मम्मी, आ गई चाय ला रही। वेलवेट की चाय ला रही मम्मी। बोले प्याले बोले सुंदर है बच्चे मम्मा को। सोने बेटे, बहुत सोने बेटे मम्मी के, बहुत प्यारे। इतना सोना बेटा किसी का भी नहीं है जितना मम्मी का बेटा है ये वाला। हाँ हाँ मेरा बेटा, ये सोना बेटा, मेरा बेटा। ये लो चाय पियो। गुड्डी चाय ले आई। ये पकड़ लो चाय। वो नहीं पी रहा आज मेरे हाथ से चाय। कोई बात नहीं, आज वो मेरे हाथ से चाय नहीं पीने वाले। पियेंगे। वेलवेट लो। वेलवेट चाय ले लो। नाराज है क्या तुमसे? नाराज है मेरे से आज। ये देखो आज नाराज है गुड्डी। वेलवेट चाय ले लो। लो दो तो सही। तुम इतना डर रही हो गुड्डी। मैं एक बार खाओ कर नहीं है जो ना दोबारा। चलो पी लो चाय पी लो भाई। चाय पियो चाय। इतनी देर में तुमने चाय दी, कब से मांग रहा है मेरा बेटा चाय लाओ चाय लाओ। ये लो। चलो बस हो गई चाय। चलो बाय बाय कर दो गुड्डी को। बाय चलो बाय।